मिठू कौवा बेटा मियाँ मिठू उनके तरह मिठू आओ मैं इसको पकड़ो ही ना, उसको ऊपर से लिया ये क्या कर रहे हैं? रोजी दो नबी जी, ये सीख ले नबी जी रोजी दो। मिठू बेटा बोलो देख ले तो हाँ ये बड़ा हड्डी में दर्द हो जाए। और अगर इसको नहीं रोटी पकड़ मिठू मिठू वो लगाओ ना। वो नहीं बोल रहा, बाकी हम सब बोल रहे हैं। हाँ ऐसा चोच मेरी लाल कलर की मिट्टू मिट्टू मैं कहता, चोच मेरी लाल कलर की मिट्टू मिट्टू मैं कहता। बोल रहा हाँ नेट भी कर लो। हाँ है ना, ये सबसे बेस्ट है ना, ये लगा तुम लोग खड़की से कान सट। ये ऊपर रखकर आना बेटा को जरा सुना हसन ऊपर देखिए चीजें फेंक रहा ऊपर से, ये ऊपर ऊपर जाओ बेटा, ये रखकर आ जाओ वापस।